to maintain the discipline of the students and staff? After on the discipline of the students, attendance of the students, how the students can engage in week mein do teen baar unse visit karti hu, kya problem unko identify hai wo main pehle karti hu, kya unke solution aa sakte hai, students ke liye seminar aur workshop arrange karte hai. In MCA we have designed our syllabus like the industry oriented. So basically we are giving the 5 specialization in our syllabus. Good day everyone, my name is Swapnil Badane. Welcome back to another video of the Thoughts of Education. Today we have with us Dr. Upasana Mehta, the head of the department of the Bhagwan Mahavir College of Management. Welcome ma'am, can you introduce yourself? Yes sir. Good afternoon everyone, myself Upasana Mehta. I am working here since 2010. First I am working as an assistant professor till 2021, and after that I am working as an in-charge HOD in our MCA department. Okay ma'am, moving ahead to the question here. My first question is, being a HOD of the management department, what are your roles and responsibility towards the students? As we all know, the role of the HOD is to maintain the discipline of the students and staff. So first of all, I have to look after on the discipline of the students, attendance of the students, how the students can engage in extracurricular activity, how the students can engage in the like nation activity and all these things. So my role of as a HOD is like the first of all look after on the like visit to the students classroom. Main every day like week mein do teen baar unse visit karti hu, kya kya unki problem hai, kya problem unko identify hai wo main karti hu, kya unki solution aa sakte hain. So these are the like roles and the responsibility as a HOD. कभी कभी स्टूडेंट्स को जो भी प्रॉब्लम होते हैं वो मेरे पास आते हैं कि भाई मैडम हमें ये प्रॉब्लम हो रही है, वो प्रॉब्लम है, तो मैं उनके सोल्यूशन लाती हूँ. दूसरा उसके अलावा हम उनके लिए स्टूडेंट्स के लिए सेमिनार और वर्कशॉप अरेंज करते हैं, तो वो सारे रोल्स एज एच ओ डी में अभी निभा रही हूँ. यस मैम, नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट आर द इंडस्ट्रियल प्रैक्टिसेस यू हैव डन इन द मैनेजमेंट डिपार्टमेंट? या फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ द इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस एंड ऑल दीज थिंग्स, in MCA we have designed our syllabus like the industry oriented. Basically we are giving the 5 specializations in our syllabus, that is data science, machine learning, artificial intelligence, networking and cyber security, mobile application development, in which the students will learn the Android, Flutter and all these different language, and the web development. So basically our syllabus is like the industry oriented. फॉर दैट हम लोग क्या करते हैं कि एवरी मंथ हम लोग एल्यूमिनी स्टूडेंट्स को बुलाते हैं हमारे यहाँ पे, और स्टूडेंट के साथ इंटरेक्शन करवाते हैं कि हाउ एक्चुअली इंडस्ट्री में जो अभी काम कर रहे हैं हमारे स्टूडेंट, उनको हम बुलाते हैं और वो हमें उनका एक्सपीरियंस बताते हैं कि हाउ एक्चुअली स्टूडेंट्स पढ़ते क्या है और इंडस्ट्री में क्या उनकी नीड है. तो उसके अकॉर्डिंग हमने सिलेबस भी उसी हिसाब से डिज़ाइन किया है कि जब हमारे स्टूडेंट्स वहाँ पर जाते हैं इंडस्ट्री में तो उनको इतना प्रॉब्लम फेस नहीं कर सकते हैं. दूसरी चीज, हम लोग स्टूडेंट्स के लिए सॉफ्ट स्किल एंड पर्सनालिटी डेवलपमेंट के कोर्सेज करवाते हैं. अपार्ट फ्रॉम दैट हम उनको इंटरव्यू में कैसे प्रिपेयर करना है, किस हिसाब से उनको वहाँ पे प्रेजेंट होना है, किस हिसाब से उनकी एग्जाम वहाँ पे क्लियर होती है, तो वो सारी एक्स्ट्रा चीज़ हम उनको इंडस्ट्री में जब वो रेडी लाइक इंडस्ट्री रेडी जब बन सके, ऐसा हमें अगर उनको रेडी करना है तो उसके लिए हम ये सारी प्रैक्टिसेज उन पर अप्लाई करवाते हैं. ओके मैम, थैंक यू फॉर शेयरिंग योर थॉट्स. नेक्स्ट क्वेश्चन, डू यू हैव एनी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी व्हिच एनहांस द स्टूडेंट स्किल्स? यस, इन आवर यूनिवर्सिटी फर्स्ट हम लोग तो सबसे पहले हमारा सबसे यूनिवर्सिटी का बड़ा फंक्शन हम जो बोल सकते हैं लाइक द एनुअल फंक्शन इज स्पंदन, जो हम एवरी फेब्रुवरी में हम वो स्पंदन ऑर्गेनाइज करवाते हैं, जहाँ पे स्टूडेंट अपना जो खुद का टैलेंट है हम उनको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है, वो प्लेटफॉर्म पे वो लोग अपना टैलेंट दिखाते हैं, जिसमें हम एक्स्ट्रा अलग अलग एक्टिविटी करवाते हैं. उसके अलावा एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी में हम अगस्त में हमारा एक पूरा वीक है जो हम नेशन को डेडिकेट करते हैं, जहाँ पे हम वन वीक फॉर नेशन की एक्टिविटी है जिसमें डोनेट टू नीडी है,
like no drugs and all these things, and pre-plantis and वो सारी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी हम लोग करवाते हैं. अपार्ट फ्रॉम दैट हमारे यहाँ पे NSS सेल है जहाँ पे हम लोग लाइक सर्विसेज जो हम लोग कर सकते हैं देश के लिए क्या क्या हम लोग डेडिकेट कर सकते हैं, तो स्टूडेंट्स हमारे उसमें भी बहुत सारे स्टूडेंट उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं. तो अपार्ट फ्रॉम द स्टडी हम ये एक्स्ट्रा करिकुलर में उनको एंगेज रखते हैं, स्टूडेंट्स आर वेरी एंथुजियास्टिकली उसमें पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं. ओके मैम, थैंक यू फॉर कनेक्टिंग.